अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ चॉकलेटी बनाना शेक। इसके लिए मैंने लिया है 1 चम्मच कोको पाउडर, 4 चम्मच शुगर ली है मैंने, 6 से 7 अदद बनाना लिए हैं और आधा किलो मिल्क लिया है। इसको मैं जग में डाल रही हूँ। अब मैं ब्लेंड करूँगी और आपको गिलास में निकाल के दिखाती हूँ कितना टेस्टी बनता है चॉकलेटी बनाना शेक। सबको पसंद आता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।